સૌરાષ્ટ્રમાં પાટીદારોની આસ્થાનું કેન્દ્ર ગણાતા ખોડલધામના શરણે પહોંચી મંગળવારે પ્રદેશ પ્રમુખથી માંડીને કોંગ્રેસના તમામ દિગ્ગજ નેતાઓ છે તે ધજા ચડાવવા માટે ખોડલધામ પહોંચ્યા હતા ગુજરાત કોંગ્રેસના પ્રભારી મુકુલ વાસનિક ગુજરાત કોંગ્રેસ પ્રમુખ અમિત ચાવડા લોકસભા સાંસદ ગેનીબેન ઠાકોર વિધાનસભા વિપક્ષ નેતા તુષાર ચૌધરી પરેશ ધાનાણી સહિત મોટી સંખ્યામાં કોંગ્રેસના નેતાઓ અને કાર્યકરો ઉપસ્થિત રહ્યા હતા કોંગ્રેસ આગેવાનોએ ખોડલધામ ચેરમેન નરેશ પટેલ સાથે પણ એક મુલાકાત કરી હતી કોંગ્રેસના આગેવાનોએ તો દાવો પણ કર્યો કે તેઓ અહીંયા કોઈ રાજકીય એજન્ડા સાથે નથી આવ્યા પરંતુ માત્ર માતાજીના દર્શન કરવા આવ્યા છે હવે એ વાત જાહેર છે કે ખોડલધામ ધાર્મિક સ્થાનકની જગ્યાએ રાજકીય રીતે પણ ખૂબ મહત્વ ધરાવે છે કોંગ્રેસ પ્રદેશ પ્રમુખ અમિત ચાવડાએ મીડિયા સાથેની વાતચીતમાં જણાવ્યું કે તેઓ ખોડલધામ કોઈ રાજકીય એજન્ડા સાથે નથી આવ્યા માત્ર માતાજીની પ્રાર્થના કરવા આવ્યા છે તેમણે એમ પણ કહ્યું કે ગુજરાતમાં કમોસમી વરસાદથી ખેડૂતોની હાલત દયનીય છે રાજ્યમાં કાયદો અને વ્યવસ્થાની સ્થિતિ પણ ખૂબ કથળેલી છે ત્યારે લોકો માટે વિપક્ષ તરીકે લડવાની પ્રાર્થના કરવા માટે ખોડલધામ આવ્યા છે શું કહે છે બંને નેતાઓ મુકુલ વાસનિક અને અમિત ચાવડા તે સાંભળો आज नए साल की शुरुआत में गुजरात के सभी हमारे कांग्रेस के वरिष्ठ नेता खोडल धाम में माँ खोडल के दर्शन के लिए हम आए हैं सर्वा के कल्याण की कामना के साथ आज हमने पूजा भी की है और ध्वजारोहण भी किया है आज गुजरात में कमौसमी बारिश के कारण किसान आर्थिक तौर पे पाईमाल हो चुका है सभी वर्ग विस्तार के लोग काफ़ी परेशान हैं। सरकार किसी की बात नहीं सुन रही है किसी के लिए सहानुभूति से काम नहीं कर रही है ऐसे समय में हमने माँ खोडल के चरणों में शीश झुका के कामना की है कि सर्व का कल्याण हो सर्व के हक अधिकार की लड़ाई लड़ने की ताकत हमारे कांग्रेस कार्यकर्ताओं को मिले हमारा संकल्प है कि गुजरात के किसानों के आर्थिक उन्नति के लिए गुजरात के युवाओं के रोजगार के लिए गुजरात की महिलाओं के सम्मान और सुरक्षा के लिए और सभी जाति वर्ग विस्तार के लोगों की प्रगति के लिए हम काम करेंगे और उसके लिए हमें प्रेरणा शक्ति प्रदान करे ऐसा आज सबने प्रार्थना के साथ संकल्प किया है तो आज हम कोई राजकीय एजेंडा के साथ या कोई राजकीय राज बात करने के लिए यहाँ नहीं आए हम दर्शन करने आए हैं हमने माता जी के सामने प्रार्थना की है कि गुजरात में सभी लोगों की जो परेशानी है जहाँ भी अन्याय हो रहा है जहाँ भी भेदभाव हो रहा है उसके सामने लड़ने का जो हमारा संकल्प है उसके लिए माता जी का आशीर्वाद मिले ताकत मिले और हम साथ मिल के गुजरात के लोगों के विकास के लिए काम करें गुजरात में स्थानीय चुनाव आने आने वाले तीन चार महीने में आने वाले हैं कांग्रेस पार्टी पूरी तरीके से तैयार है गुजरात के आज किसान परेशान है युवा बेरोजगार है लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बदतर हो चुकी है सभी वर्ग विस्तार के लोग आज सरकार के से परेशान है चारों तरफ भ्रष्टाचार है अधिकारी का राज हो रहा है महिलाओं की सुरक्षा नहीं रही है सभी इश्यू को लेकर हम लोगों के पास जा रहे हैं आवाज़ उठा रहे हैं और लोग परिवर्तन के लिए आने वाले समय में मतदान करने जा रहे हैं देखिए आज प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष अमित चावड़ा जी हमारे विधायक दल के नेता तुषार चौधरी जी परेश धनानी जी भूपेंद्र मडावी जी और तमाम कांग्रेस जन यहाँ तक कि मैं कहूँ कि समस्त कांग्रेस जनों की ओर से आज यहाँ पर कोडलधाम में हम ये महत्वपूर्ण आस्था का जो केंद्र है श्रद्धा स्थान है यहाँ पर दर्शन करने के लिए और ध्वजा चढ़ाने के लिए यहाँ पर आए हम अपने आप को भाग्यशाली समझते हैं कि यह अवसर हमें प्राप्त हुआ यहाँ आने के पीछे किसी भी तरह से कोई राजनीति नहीं है किसी चुनाव से इसका कोई संबंध नहीं है सिर्फ ये एक महत्वपूर्ण आस्था का केंद्र है हजारों नहीं लाखों नहीं करोड़ों लोगों की आस्था कोडल धाम पर टिकी हुई है और इसी आस्था के चलते हुए हम यहाँ पर माता का दर्शन करने अपने श्रद्धा सुमन अर्पित करने के उद्देश्य से यहाँ पर उपस्थित हुए मैं ये समझता हूँ कि इस अवसर पर दर्शन प्राप्त हुए और साथ ही साथ यहाँ पर नरेश भाई पटेल जी भी उपस्थित रहे उनसे भी मुलाकात हुई उनसे भी इस प्रांगण में हमने जाकर किस तरह से कोडल धाम आज है और भविष्य में किस तरह से इसका विस्तार होगा उसके बारे में हमें जानकारी प्राप्त हुई मैं समझता हूँ कि ये एक महत्वपूर्ण मौका था और मैं इसमें वो सभी साथियों का जिनका सहयोग मिला ખોડલધામ આવીને ચૂંટણી પ્રચાર ની શરૂઆત કરી છે પાટીદાર સમાજ ને રીઝવવાના પ્રયાસ કર્યા છે સાંભળો ભરત બોગરા શું બોલ્યા पाटीदार समाज का धाम खोड़लधाम में कांग्रेस पार्टी ने ध्वजारोहण का कार्यक्रम रखा है साथ साथ गुजरात में चुनावी प्रचार का भी शुरूआत कर रहे हैं मैं इतना ही बोलना चाहता हूं कि खोड़लधाम में कोई भी भक्त आए उसका स्वागत है लेकिन सौराष्ट्र का किसानों और पाटीदार जो लोग कांग्रेस का कारनामा को कभी नहीं भूल पाएंगे कांग्रेस के शासन में किसान गांधीनगर में जब बिजली मांगने के लिए गए थे तब किसानों का पोतरा का गोली मार के हत्या हुई थी उसकी सबूत आज भी गांधीनगर में है कांग्रेस के शासन में बहुत बड़ा पाटीदार लीडर का हत्या हुई थी वो बात सौराष्ट्र का पाटीदार और किसान कभी भी नहीं भूलेंगे और सबसे अहम बात कांग्रेस पाटीदार समाज को समझाने के लिए इस काम कर रहे हैं उसको पता होना चाहिए कि ये सौराष्ट्र का पाटीदार है वो अच्छी तरह से गुजरात का पाटीदार जानते हैं कि कांग्रेस का केंद्र में सरकार थी राज्य में सरकार थी तब भी कभी भी कांग्रेस ने कोई पाटीदार का बड़ा चेहरा को लीडर को कोई बड़ी जिम्मेदारी नहीं दिया है वो चीज कभी भी नहीं भूलेगे पाटीदार समाज આમ તો ખોડલધામ છે તે આસ્થાનું કેન્દ્ર છે પરંતુ પાટીદાર વોટ બેંકને જોતા દરેક ચૂંટણી પહેલા તે રાજકારણનું કેન્દ્ર બનતું રહ્યું છે અને એ વાત તમામ લોકો જાણે છે કે દરેક પક્ષ સૌરાષ્ટ્રની સૌથી મોટી વોટ બેંક પાટીદારોને રાજી કરવા માટે ખોડલધામ જતા હોય છે ત્યારે આવનારી સ્થાનિક ચૂંટણીઓમાં સૌરાષ્ટ્રનો પાટીદાર સમાજ કયા પક્ષ સાથે જાય છે તે જોવું દિલચસ્પ બનશે આપના શું વિચાર છે સમગ્ર મુદ્દે અમને કોમેન્ટ બોક્સમાં જણાવો અને મારી ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ ન કરી હોય તો સબસ્ક્રાઈબ કરવાનું ભૂલશો નહીં ફરી મળીશું નવા વિડીયો સાથે નમસ્કાર